तुम्हें पता है रेल की पटरियों के बीच में गैप क्यों होता है? खड़ खड़ आवाज करने के लिए। अरे बुद्धू, थोड़ा बहुत तो पढ़ लिया करो। रेल की पटरी लोहे से बनी होती है जो तापमान के हिसाब से फैलता है और सिकुड़ता है। जैसे गर्मियों में फैलता है और सर्दियों में सिकुड़ता है। जब पटरियां गर्म होकर फैलती हैं तो यह इस गैप को भर देती हैं और टेढ़ी मेढ़ी नहीं होती।